चावल की पोटली में आए हैं मोहन के द्वार। चावल की पोटली में आए हैं मोहन के द्वार। आगे चलते चलते सुदामा जी रुक्मिणी जी के महल में घुस गए। द्वारपाल ने पूछा, महाराज कहाँ से आगमन हुआ? बोले, भैया अपने महाराज से इतना बता दो कि तेरी एक मित्र ब्राह्मण सुदामा मिलने को आए। आप हमारे महाराज के मित्र हो। महाराज, ठीक है महाराज, ले आ जाओ। भीतर जाकर अभी सूचना दे देते हैं। और जाकर के सेवक जाकर के द्वारपाल जाकर के भगवान को कहता है, महाराज दास को सेवा करते इतने वर्ष बीत गए, पर ऐसी विभूति पहली बार देखी है। बोले कौन? बोले शीश पगान जगातन में प्रभु जाने को आही बस कहीं ग्रामा। धोती फटी सिलटी दुपटी करू पाए उपान की नहीं सामा। द्वार खड़ो द्विज दुर्बल एक रयो चकिशो वसुधा अभिरामा। पूछत दीन दयाल को धाम बतावत आपनो नाम सुदामा। और महाराज जो सुदामा का नाम कान में पड़ा, द्वारकाधीश सिंहासन से कूद पड़े और भागे। पीतांबर नीचे गिर गया, पादुका पहनना भूल गए, देह का भान नहीं रहा। सभा में हड़कंप मच गया। अरे ये कौन आ गया जिसका नाम सुनते महाराज ऐसे भागे हैं? और बड़े बड़े महापुरुष आते हैं तो सरकार आदर के साथ हमें भेजते लेने के लिए और आदर से अगवानी करते हैं, पर यह पहली बार देखा कि जिसका नाम सुनकर सरकार स्वयं स्वागत में दौड़ पड़े हैं। द्वारपाल परेशान हैरान हो गए। सुदामा जी द्वार पर खड़े थे। जी सही द्वारकाधीश की नजर पड़ी, भाग कर लपक लिया सुदामा जी को, गले लगा लिया। बोल दीन बंधु भगवान की जय हो। सुदामा जी के आनंद का ठिकाना नहीं। भगवान कुछ बोल ही नहीं पाई, इतना प्रेम हो पड़ा। हाथ पकड़ करके भवन में ले आए और अपने निज पद पर बैठाए और स्वयं चरणों में उनके चरणों को उठाकर गोदी में रख लिया और रुक्मिणी से कहा, जल्दी से पानी लेकर आ। रुक्मिणी भागी भीतर भवन में जल लाने के लिए और भगवान ने पीतांबर उठा करके सुदामा जी के चरणों में लगी धूल को पोंछने लगे। धीरे धीरे तलवों पर हाथ फेरने लगे। पता चला कि अनगिनत कांटे उनके पैरों में चुभे हुए हैं। भगवान एक एक करके कांटा निकालते हैं और कांटे के साथ रक्त भी निकल पड़ता है। ऐसे रक्त रंजित सुदामा जी की चरणों की स्थिति देखकर द्वारकानाथ जी द्रवित हो गए कि जब तक रुक्मिणी जी जल लाती तब तक गोविंद के दोनों युगल नेत्रों से अविरल जलधारा की बहने लगी, मानो गंगा यमुना प्रकट हो गई है। बोल दीन बंधु भगवान की जय हो। ऐसे बेहाल बिवाइन सो पग कंटक जाल लगे पुनि जो है।
हाय महादुख पायो सखा तुम, हाय दे